हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लर्निंग अर्थक्वेक एनालिसिस। और आपको पता है, इन द अर्थक्वेक एनालिसिस देयर आर टू मेथड, स्टैटिक एनालिसिस मेथड और डायनेमिक एनालिसिस मेथड। अभी हम स्टैटिक एनालिसिस मेथड के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। स्टैटिक एनालिसिस मेथड को इक्विवेलेंट स्टैटिक एनालिसिस मेथड भी बोला जाता है। और अर्थक्वेक एनालिसिस फॉर इंडियन structures, we are going to use Indian standard codes, that is IS 1893 part 1 2016 and earthquake resistance design of structures. Part 1 is used for general provisions and buildings. So let us, we will see the problem statement. So we have already discussed so many times. So this is our the plan. This one is our elevation. Plan has the four span of 5 meter each in the horizontal x direction. And in the y direction, 3 span of 5 meter each. And in the elevation, we have elevation of 4200 mm, 3200 mm, 3200 mm, and 3200 mm. Our office type is building type office, and location is Shillong, which belongs to the Meghalaya. Soil medium steep, and structure is RC frame structures. So loading is important for us in order to do the earthquake analysis. So we will take the loading of dead load, that is 12 kN per meter square, roof load 10 kN per meter square, and live load 4 and 1.5 kN per meter square. Now, statics analysis method, it is an empirical method and it does not include quick motion, effect of vibration, and effect of the time. It will be also required some little bit of dynamic analysis as well. So this is the main formula that is used, that is static analysis method, VB equal to AH into W. So in the previous video, we have find the AH and we have also find the W. So AH ki hamari value aayi thi 9% aur W ki hamari value aayi thi 15,600 kN. दोनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें वीबी मिलेगा 1404 kN, एंड दिस 1404 kN वी हैव टू डिवाइडेड इन ईच एंड एवरी फ्लोर। सो वी हैव आल्सो डिवाइडेड दिस वैल्यू इन ईच एंड एवरी फ्लोर। सो आवर वैल्यूज कम 77 239 491 and 595। सो नाउ लेट अस, वी विल डू सेम थिंग इन द स्टड एनालिसिस। सो इन द स्टड एनालिसिस देयर आर थ्री मेथड ऑफ अप्लाइंग द सिस्मिक लोड इन द स्टड। First is by using the definition method, second is by using the reference load method, and third by using the reference mass method. So let us, we will see the first method, that is by using the definition method. So in the definition method, as we know, VB equal to AH into W. So we have to define, we have to provide following the parameters, that is Z equal to 0.36, SA by G 2.5. R equal to 5 and I equal to 1, and make sure we will use the damping ratio, that is 5%. Okay, so now let us, we will go to the Star Pro, and in the previous video we have do the modeling of the building, we have applied the fixed supports, and we have also applied the section properties to the building. Okay, so now अभी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे लोडिंग को अप्लाई करना है। सो लोडिंग को अप्लाई करने के लिए जनरल में जाएंगे एंड लोड्स एंड डेफिनेशन में क्लिक करेंगे। यहाँ पर डेफिनेशन को एक्सपांड करेंगे, क्लिक ऑन सिस्मिक डेफिनेशन एंड क्लिक ऑन ऐड। ओके, और यहाँ पर हम कोड यूज करेंगे, दैट इज IS 1893 2002 2005, एंड क्लिक ऑन जनरेट। अगर आप जनरेट पे क्लिक कर रहे हो और अगर आपके पास कुछ भी एरर आ रहा है, सो मेक श्योर यू विल बी गो टू द यूट्यूब सर्च मारुति बीम ऑर्गेनाइजेशन माय चैनल नेम, और इन दैट गो टू द लर्न स्टार प्रो VATI इन हिंदी एज पर इंडियन स्टैंडर्ड कोर्स, और उसमें पार्ट 79 में मैंने दिखाया है कि किस तरीके से एरर को हम सॉल्व कर सकते हैं। सो सॉल्विंग एरर व्हाइल जनरेटिंग सिस्मिक लोड कैलकुलेशन, जब आप ये प्रोसीजर करो तो मेक श्योर आपका स्टार प्रो क्लोज होना चाहिए, ताकि ये जो फाइल है वो इजीली एप्लीकेबल हो सके। और अगर आपको स्टार प्रो के बारे में डिटेल में जानना है, तो मैंने यहाँ पे पूरी ट्रेनिंग सीरीज क्रिएट की हुई है स्टार्टिंग टू एंडिंग, तो वो आप रिफर कर सकते हो।
और आप स्टार्टअप में बेटर इम्प्रूवमेंट कर सकते हो. सो लेट अस वी विल टॉक अबाउट दिस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल अवर व्हाट इज अवर कंडीशन. अवर कंडीशन इज लाइक दिस. सो अवर सिटी इज बिलोंग्स फ्रॉम द शिलोंग. सो शिलोंग इज आई थिंक नॉट अवेलेबल एट हियर. सो वी विल गो अकॉर्डिंग टू द जोन. So we will go to the zone and we will choose the zone 5. So as you can see, value will be automatically take Z equal to 0.36. So Z equal to 0.36, that values has been come. SA by G, that is soil type. So soil type is medium soil type. Structure type is RC frame building structure. Importance of the factor, that is all building, all general buildings. क्योंकि यहाँ पर हमारे पास जो ऑक्यूपेंसी है वो लेस देन 200% पर फ्लोर है. अगर आपके पास ऑक्यूपेंसी मोर देन 200% है तो आपको यहाँ पे इम्पोर्टेंस फैक्टर इंक्रीज करना है. सो फॉर इम्पोर्टेंट बिल्डिंग इट विल बी यूज द आई वैल्यू दैट इज 1.5 टाइम्स. बट हियर वी आर यूजिंग ऑल जनरल बिल्डिंग. सो आई विल बी 1. एंड फॉर रिस्पॉन्स रिडक्शन फैक्टर वी आर यूजिंग आर सी दैट इज एस एम आर एफ दैट इज 5 value. Okay, so special SMRF means special moment resisting frame, and it will be used the R value that is 5, and importance of building that is 1. So let us we will click on generate, and damping ratio should be 5%. So I will be type at here 0.05, and clicking on add and clicking on close. Sulfate factor make sure it should be 1 and close. तो यहां से हमने स्टार्टप्रो में सिस्मिक डेफिनेशन को अप्लाई कर दिया है. अभी हम ये सिस्मिक डेफिनेशन में लोडिंग को ऐड करेंगे. तो क्लिक ऑन 0.36 एंड क्लिक ऑन ऐड. और यहां पर हम जाएंगे फ्लोर वेट्स. ओके, तो फ्लोर वेट्स में हमें कौन से लोडिंग अप्लाई करना है. सो मेक श्योर बिफोर अप्लाइंग द फ्लोर लोडिंग आपको पता होना चाहिए कि डेड लोड जो है वो आपको फुल कंसिडर करना है. सो डेड लोड we will consider full, that is 100%. So dead load 100%, and jo live load aapka hai that you have to consider that is partial. That depends on your live load. Okay, so as you can see, seismic weight of each floor is full dead load plus appropriate live load. Kyunki jab hum analysis karenge aur design karenge तब हमारा जो डेड लोड है वो एज इट इज थ्रू आउट द लाइफ ऑफ द स्ट्रक्चर वो रहने वाला है. तो जब अर्थक्वेक होगा सो वो ही डेड लोड हमारे पास थ्रू आउट रहने वाला है. लेकिन जब हम लाइव लोड की बात करेंगे और जिस लाइव लोड से हमने स्ट्रक्चर को डिजाइन किया है मे बी उससे कम लाइव लोड हो सकता है. सो यहाँ पर हमें लाइव लोड को पार्शियली कंसिडर करना है. अभी लाइव लोड कितना कंसिडर करना है के लिए भी यहाँ पर आईएस कोड में टेबल है, टेबल नंबर 10. तो अगर आपका लाइव लोड 3 किलोन्यूटन से कम है तो आपको 25% कंसीडर करना है, और 3 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर ज्यादा है तो आपको 50% कंसीडर करना है. और रूफ लोड, रूफ के लिए हमें लाइव लोड कंसीडर नहीं करना है बिकॉज ऑफ एट द टाइम ऑफ अर्थक्वेक वी आर अज्यूमिंग देयर इज नो लाइव लोड एट द रूफ. ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो लोडिंग है वो है 12 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर डेड लोड फ्लोर ऑल द फ्लोर्स. सो यहाँ पर और यहाँ पर, और लाइव लोड यहाँ पर 4 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, और सेल्फ वेट जो है वो रूफ का है दैट इज 10 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, और लाइव लोड उसका है 1.5 kN/m². तो अगर हम एज पर इंडियन स्टैंडर्ड कोड्स अगर हम उसकी पॉसिबिलिटीज देखें तो हमें डेड लोड जो है वो फुल कंसीडर करना है. तो यहाँ पर डेड लोड जो है वो फ्लोर्स के लिए है 12 किलोमीटर और रूफ के लिए है 10 किलोमीटर. सो लेट अस वी विल अप्लाई दिस थिंग्स फर्स्ट. सो व्हाट वी विल डू, वी विल क्लिक ऑन फ्लोर लोड्स एंड मेक श्योर यू आर अप्लाइंग ओनली द पॉजिटिव वैल्यू. सो यहाँ पर मैं वैल्यू अप्लाई करता हूँ 12 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, और वाई रेंज मिनिमम इससे कम होगी और मैक्सिमम इससे ज्यादा होगी, राइट. सो यहाँ पर आप देख सकते हो 12 क्विंटल जो लोडिंग है वो ये फ्लोर में भी है, ये फ्लोर में भी है, और ये फ्लोर में भी है. सो यहाँ पर 4.2 से कम वैल्यू दैट इज 4.1 और 4 आप कुछ भी वैल्यू ले सकते हो, और यहाँ पर 10.6 से ज्यादा सो 10.7 10.8 कुछ भी वैल्यू आप ले सकते हो. सो यहाँ पर मैं 10.7 लेता हूँ.
and clicking on add. Similarly, इस यहाँ पर बात करें तो 2 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर का लोडिंग है और सेम उसकी रेंज है, तो यहाँ पर हमें सिर्फ 2 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर, क्योंकि आपका जो लाइव लोड है वो 4 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, पर हमें जो 4 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर का जो लोडिंग है वो 3 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर से ज्यादा है, तो हमें उसका 50% ही कंसिडर करना पड़ेगा. सो 50% हम कंसिडर करेंगे तो 2 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर उसका लोडिंग आएगा और ये उसकी रेंज आएगी. नेक्स्ट जो है वो है 10 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर. सो डेड लोड उसकी जो लिमिटेशन है वो है 13.8. तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे 10 और 13.8 से कम दैट इज 13.7 एंड 13.8 से ज्यादा दैट इज 13.9. क्लिकिंग ऑन एड एंड क्लिकिंग ऑन क्लोज. सो यहाँ पर हमने 3 लोडिंग अप्लाई कर दिया है, डेड लोड फॉर ऑल द फ्लोर्स, लाइव लोड फॉर ऑल द फ्लोर्स एंड डेड लोड फॉर द रूफ. लाइव लोड के लिए हम रूफ को कंसिडर नहीं करेंगे, रूफ में हम लाइव लोड कंसिडर नहीं करेंगे. ओके, सो नाउ दैट इज वी विल गो थ्रू द नेक्स्ट थिंग, दैट इज वी आर गोइंग टू अप्लाई द सिस्मिक लोड. सो वी विल गो टू द लोड केस डिटेल्स. अभी हमने डेफिनेशन सिर्फ अप्लाई किया है, अभी हम लोड केस डिटेल में जाएंगे, उसको ऐड करेंगे और यहाँ पर हम करेंगे सिस्मिक लोड और यहाँ पर टाइप करेंगे अर्थक्वेक इन पॉजिटिव एक्स डिरेक्शन एंड अर्थक्वेक इन पॉजिटिव जेड डिरेक्शन. अभी हमें पॉजिटिव एक्स डिरेक्शन में जाएंगे और क्लिकिंग ऑन एड और यहाँ पर सिस्मिक लोड में जाएंगे एक्स डिरेक्शन में. फैक्टर शुल बी 1 एंड क्लिकिंग ऑन एड क्लोज. जेड डिरेक्शन में एड में जाएंगे अर्थक्वेक लोड दैट इज सिस्मिक लोड जेड डिरेक्शन फैक्टर शुल बी 1 एड एंड क्लोज. अभी हम एनालिसिस करेंगे उसका और रन एनालिसिस. अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं अगर क्लिक करता हूँ तो कुछ भी लोडिंग मुझे शो नहीं कर रहा है क्योंकि आपने एनालिसिस नहीं किया है. तो मेक श्योर यू विल बी गो टू द एनालिसिस. और यहाँ पर एक और चीज मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहूंगा कि जब भी आप लोडिंग को अप्लाई करें लोडिंग को अप्लाई करते हो सो मेक श्योर इन द लोड केस डिटेल फर्स्ट आपका लोड होना चाहिए दैट इज अर्थक्वेक लोड और उसके बाद ही आपका जो लोड होना चाहिए वो है लाइव लोड, डेड लोड, फिर फ्लोर फिनिश लोड एंड सो ऑन. जब भी आप फर्स्ट अर्थक्वेक लोड अप्लाई करेंगे और फिर बाद में अदर लोड अप्लाई करेंगे तो आपका पॉसिबिलिटीज ऑफ एरर चांसेस टोटली रिड्यूस हो जाएगा. अदरवाइज क्या होगा कि पहले आपने डेड लोड अप्लाई किया है, फिर लाइव लोड अप्लाई किया है, फिर बाद में सिस्मिक लोड अप्लाई किया है, सो देयर मे बी पॉसिबिलिटीज ऑफ चांसेस ऑफ एरर्स. ओके, सो जब आप स्टैंड में एनालिसिस करेंगे सो उसमें एरर आने का चांसेस हो सकता है. अभी हमें यहाँ से हमारी जो वैल्यूज है उसको वेरीफाई करना है. अभी हमें मैनुअल कैलकुलेशन से हमें ये वैल्यूज मिली है. ऑन द फर्स्ट फ्लोर वी गेट द वैल्यूज ऑफ 77.21 किलोन्यूटन. So let us, we will verify all these things, whether we got AH value, W value, VB value correct or not in the start code. So as per our manual calculation, आपको पता है कि AH value हमारी 9% आई थी, W value 15,600 kN आई थी और VB value 1,404 kN आई थी. So let us, we will review all these things in start code. तो मेक श्योर पहले आप अर्थक्वेक लोड को अप्लाई करेंगे और फिर बाद में आप अनदर लोड को अप्लाई करेंगे. तो सबसे पहले मैं एनालिसिस और प्रिंट में जाता हूं, ऑल एनालिसिस ऐड एंड क्लोज एंड गो टू द एनालिसिस एंड रन एनालिसिस क्लिकिंग ऑन सेव. तो यहां पर आप देख सकते हो 0 एरर शो कर रहा है. अभी मैं यहां से व्यू आउटपुट फाइल में जाता हूं और ये आउटपुट फाइल को रीड करके मैं मेरी जो वैल्यूज है उसको वेरीफाई करता हूं. तो सबसे पहले आप देख सकते हो कि अगर यहाँ पर आप डिटेल में जाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो टाइम पीरियड इन एक्स डिरेक्शन एज पर IS 1893 लोडिंग आपने जो दिया है वो SA/G वैल्यू 2.5. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरी जो SA/G की वैल्यू है वो है 2.5, राइट. तो SA/G की वैल्यू 2.5, जेड की वैल्यू 0.36, SA/G की वैल्यू 2.5, Z की वैल्यू 0.36, R5, I1, तो सब भी पैरामीटर्स हमें यहाँ पर शो कर रहा है. सो as you can see, VB we are getting, AH we are getting 0.09 multiplied by 15,600. सेम चीज जो हमने यहाँ से
अचीव किया है वही 15,600 किलोटन 9%। सो अवर वीबी वी आर गेटिंग 1404 किलोटन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वीबी आपका एक्जेक्ट आ रहा है 1404 किलोटन इन द एक्स डिरेक्शन एंड इन द जेड डिरेक्शन। अभी आपका एस एफ आई जी एक्स और जेड डिरेक्शन में सेम है, सो यहाँ पर सभी वैल्यूज हमारी सेम आएगी। अभी हम फ्लोर वाइज कैलकुलेट करते हैं कि फ्लोर वाइज हमें जो रिजल्ट मिलता है वो प्रॉपर है कि नहीं है। अभी फ्लोर वाइज हमारा फर्स्ट फ्लोर कितना लोडिंग है, फर्स्ट फ्लोर की वीबी की वैल्यू कितनी है 77.21 किलोटन। लेट अस वी विल गो हियर एज वी कैन सी टोटल इज 77.205। सो इफ यू विल बी राउंड अप इन द सेकंड डेसिमल 77.21 किलोटन लोडिंग वी आर गेटिंग। So 77.21 kiloton that we are getting. So अभी जो next floor है वो है 239.67 kiloton. So अभी आप देख सकते हो 239.67 kiloton. So next floor में भी आपकी वो loading आ रही है। इसके बाद 491.77 kiloton. So यहाँ पर भी आप देख सकते हो 491.77 kiloton. और last में 595.36 kiloton. So 595.36 kiloton. So all the loadings that we are achieving. तो एज पर अवर मैनुअल कैलकुलेशन हमारी जो वैल्यूज आ रही है वो स्टार्ट्रो में एग्जैक्टली वो वैल्यू आ रही है। दैट मीन्स हमारा मैनुअल कैलकुलेशन और स्टार्ट्रो का कैलकुलेशन दोनों एग्जैक्टली मैच कर रहा है। सिमिलरली आप देख सकते हो इन द जेड डिरेक्शन, तो यहाँ पर आप देख सकते हो एफ एक्स यानी कि एक्स डिरेक्शन में ये सब वैल्यूज है। सिमिलरली इन द जेड डिरेक्शन में सेम वैल्यू रहेगी क्योंकि हमारा एस ए बाई जी की वैल्यू सेम है। ओके अभी हम लोडिंग की बात करते हैं तो इसको मैं यहाँ पे क्लोजिंग क्लोज करता हूँ। अभी मैं स्टार्ट्रो में जाता हूँ और स्टार्ट्रो में जाके यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं फ्रंट व्यू में जा सकता हूँ और लेट से थर्ड फ्लोर को सिलेक्ट करता हूँ। गो टू व्यू एंड क्लिकिंग ऑन ऑलवेज सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट्स ओनली एंड क्लिकिंग ऑन आइसोमेट्रिक व्यू। तो यहाँ पर हमें ऑल द नोड्स और ये सब कुछ दिखाई दे रहा है। अभी हम जनरल में जाएंगे, नोड्स एंड डेफिनेशन में जाएंगे और लेट से अर्थक्वेक इन द एक्स डिरेक्शन। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सभी फोर्स अभी यहाँ पे एरोस दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि हमने एनालिसिस किया है, उसको रन किया है, सो यहाँ पे सभी एरोस दिखाई देगा। अगर ये एरो की साइज आपको कम्प्लीटली छोटी करनी है सो राइट क्लिक करके लेबल्स में जा सकते हो, स्केल में जा सकते हो, अप्लाई इमिडिएटली को ऑन करके ये जो पॉइंट फोर्स है उसकी वैल्यूज आप इंक्रीज करो लाइक दिस। अभी मैं लेबल्स में जाके लोड वैल्यूज को भी ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिविजुअल ईच फ्लोर के लिए, अभी ये जो हमारा थर्ड फ्लोर है सो थर्ड फ्लोर की हमारी वैल्यू है 491.77 किलोमीटर। सो इफ आई विल बी गो टू द एनालिसिस एंड रन एनालिसिस व्यू द आउटपुट फाइल, तो यहाँ पे थर्ड फ्लोर में अगर आप देखोगे तो 491.77 किलोमीटर आ रही है, लेकिन हर एक नोड की वैल्यू भी यहाँ पे शो कर रहा है। सो स्टार्ट्रो इज वेरी एक्यूरेटली कैलकुलेटिंग ईच एंड एवरी लोड्स वैल्यू फॉर द नोड्स एज वेल। अभी आप देखोगे तो नोड नंबर 16 में हमारी वैल्यूज है 10.245 किलोमीटर। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ, लेबल्स में जाता हूँ और नोड नंबर्स को डिस्प्ले करने के लिए शिफ्ट एंड या तो फिर डायरेक्टली ये नोड नंबर्स को ऑन करके इसकी वैल्यूज आप देख सकते हो। आप देख सकते हो कि नोड नंबर 16 में कितनी वैल्यू है 10.245 किलोमीटर। यहाँ पे आप देख सकते हो कि तीन टाइप के नोड्स है। नोड नंबर 16 ऐसा है कि जहाँ पे दो कनेक्शन मीट कर रहे हैं, नोड नंबर 17 ऐसा है कि जहाँ पे तीन कनेक्शन मीट कर रहे हैं, और नोड नंबर 42 ऐसा है जहाँ पे चार मेंबर्स मीट कर रहे हैं। तो जहाँ पे दो कनेक्शन मीट करता होगा वहां पे वैल्यू कम होगी, जहाँ पे तीन कनेक्शन मीट करता होगा वो दो कनेक्शन से वैल्यू ज्यादा होगी, और जहाँ पे चार कनेक्शन मीट करता होगा वो तीन कनेक्शन से उसकी वैल्यू ज्यादा होगी। सो आप देख सकते हो कि नोड नंबर 16 आपकी वैल्यू है 10.245 किलोमीटर, नोड नंबर 17 आपकी वैल्यू है 20.49 किलोमीटर एंड नोड नंबर 42 आपकी जो वैल्यू है दैट इज 40.981 किलोमीटर। ओके सो दिस इज हाउ यू विल बी एबल टू कैच ईच एंड एवरीथिंग नोड वाइज, एंड दिस इज अवर फर्स्ट मेथड by doing the STAT analysis, first method that is W by applying the W inside the definition method. अभी हम next method discuss करेंगे that is W inside the reference load method, और उसके बाद last method जो है वो discuss करेंगे W inside the reference mass method.
सो आई होप दैट यू विल बी क्लियर ऑल द कंसेप्ट्स दैट हाउ इट विल बी अप्लाइड. अभी यहाँ पे सपोज मैं फूल डिस्प्ले होल स्ट्रक्चर पे क्लिक करता हूँ तो सभी जगह पे मेरे जो वैल्यूज है वो शो करेगी. आप देख सकते हो एक्स डायरेक्शन में, जेड डायरेक्शन में, सभी जगह पे मेरी वैल्यू शो कर रही है, राइट, एज यू कैन सी. एंड सभी नोड्स की वैल्यू भी शो कर रही है, लोड्स की वैल्यू भी शो कर रही है, और एरोस भी सब डायरेक्शन में शो कर रहा है. सो दिस इज हाउ यू विल बी चेक योर स्टेट एनालिसिस. हमने जो मैनुअल कैलकुलेशन किया था वीबी इक्वल टू एज इंटू डब्ल्यू, और वीबी की जो हमारी एज की वैल्यू हमारी आई थी 9%, डब्ल्यू की वैल्यू आई थी 15,600 किलोन्यूटन. तो सेम थिंग वी आर ऑल्सो गेटिंग एट हियर एज वेल. सो इफ आई विल बी गो टू द आउटपुट फाइल और यहाँ से मैं एक बार आपको रिव्यू करवा दूँ तो आप देख सकते हो एज एसए बाई जी की वैल्यू 2.5, एज की वैल्यू 0.9, डब्ल्यू की वैल्यू 15,600 और टोटल हमारा वीबी आया 1,404 किलोमीटर और उसने उसको सब सभी फ्लोर में भी डिवाइड किया है एज यू कैन सी एट 4.2 मीटर. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी जो वैल्यूज आ रही है 4.2 मीटर में 77.21 किलोमीटर, फिर 7.4 मीटर में 239.67 किलोमीटर, फिर नेक्स्ट जो है वो 10.6 मीटर में 491.77 किलोमीटर और लास्ट में जो 13.8 मीटर पे है 595.36 किलोमीटर. सो दिस इज हाउ यू विल बी डिफरेंशिएट ईच एंड एवरी वैल्यूज इन द स्टार्टो एज वेल. सो आई होप एवरीथिंग हैज बीन क्लियर. फिर भी अगर आपको कुछ भी डाउट है मैथड के कैलकुलेशन में या तो फिर स्टार्टो के प्रोसीजर में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में फील फ्री टू आस्क एनी काइंड ऑफ क्वेश्चंस एज वेल. नाउ वी विल मीट ऑन द नेक्स्ट वीडियो. इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट डब्ल्यू इनसाइडर रेफरेंस लोड मेथड.